Hello guys, welcome to Tech Study Time. My name is Priyanka Verma. I'm going to start with the current affairs of 25th May 2019. सबसे पहले चलते हैं PPSC के past revision पे. ये हैं PPSC के questions. अगर आप इन questions की detailed explanation देखना चाहते हैं, तो ऊपर दिए गए I button पर click कीजिए. और ये current affairs की series आने वाले government exams के लिए helpful रहने वाली है. और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कीजिए. इससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी. तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 पे. विच सिटी टॉप्स द लिस्ट ऑफ मोस्ट वल्नरेबल सिटीज साइबर अटैक्स इन 2019? आंसर इज मुंबई. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हेन इज द वर्ल्ड टर्टल डे ऑब्जर्व्ड? आंसर इज 22 मई. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इंडियन फीमेल एंटरप्रेन्योर an alma master of Yale University received an honorary degree by the prestigious Yale University? Answer is Indra Nui. Next question, which bank introduced saving bank product named KBL SP salary for salaried class? Answer is Karnataka Bank. Next question, what is the rank of India in the 2019 Kidsite Index? Answer is 117th position. Next question, the Lok Sabha election of which year witnessed highest voter turnout in its history? Answer is 2019. Next question, name the first woman pilot of Indian Air Force to qualify to undertake combat mission on fighter jet? Answer is Bhavna Kant. Next question, which insurance company has won the FICCI Claims Excellence Award? Answer is Bharti AXA Life Insurance. Next question, which fighter jet was used by Indian Air Force to test fire air launch version of BrahMos missile recently? Answer is Su-30 MKI fighter aircraft. Next question, who has been elected as new president of South Africa? Answer is Cyril Ramaphosa. Next question, King Sultan Ahmad Shah, who passed away recently, was the chief of which country? Answer is Malaysia. Next question, which institution has signed an agreement to provide USD 750 million loan to India for electrification of railway track? Answer is Asian Development Bank. Next question, the 2019 SIMBEX was a bilateral naval drill between India and Daesh. Answer is Singapore. Next question, the first ever joint naval drill Pacific Vanguard between US, Japan, South Korea and Australia is being held at Daesh. Answer is Guam Island, which is in US. तो ये थे PPSC के questions और अब चलते हैं आज के current affairs के questions पे. Question number 1. Who has won the German Chemistry Prize from India for the year 2019? Answer is Ankur Patwardhan. Ankur Patwardhan, जो कि scientist हैं पुणे से, उनको मिला है German Chemistry Prize for the year 2019. और वो runner up रहे हैं international competition में, जिसका नाम है Elsewhere Foundation ISC 3 Green and Sustainable Chemistry Challenge. और वो हुआ था जर्मनी में. और अब बात आती है जर्मनी की. जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन और जर्मनी के करेंसी है यूरो. नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द विनर ऑफ ग्लोबल एशियन ऑफ ईयर 2018-19. आंसर इज हिमा दिवाकर. हिमा दिवाकर विनर रही हैं ग्लोबल एशियन ऑफ द ईयर 2018-19 की. और हिमा दिवाकर मेडिकल डॉक्टर हैं बेंगलुरु से. और वो विनर रही हैं ग्लोबल एशियन ऑफ द ईयर 2018-19 की. और इनको अवार्ड दिया गया है दुबई के एशियन बिजनेस एंड सोशल फोरम 2019 में. और इनको ये अवार्ड दिया गया है इन सर्विस ऑफ सोसाइटी एंड नेशन कैटेगरी में. नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द मैक्सिमम पॉसिबल स्ट्रेंथ ऑफ जजेस दैट सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कैन हैव? आंसर इज 31. सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में मैक्सिमम पॉसिबल स्ट्रेंथ है जजेस की 31. और हमारे चीफ जस्टिस रंजन गोगोई ने 4 न्यू सुप्रीम कोर्ट जजेस को ओथ दी है. और अब अपेक्स कोर्ट की टोटल स्ट्रेंथ हो गई है 31. और लास्ट 5 इयर्स में फर्स्ट टाइम स्ट्रेंथ हुई है 30. और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में मैक्सिमम पॉसिबल स्ट्रेंथ है जजेस की 31. और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के चीफ जस्टिस है रंजन गोगोई. नेक्स्ट क्वेश्चन, उबर हैज लॉन्च्ड द वर्ल्ड्स फर्स्ट राइड शेयर सबमरीन एससी उबर इन द पार्टनरशिप विद विच कंट्री? आंसर इज ऑस्ट्रेलिया. उबर ने ऑस्ट्रेलिया के साथ पार्टनरशिप करके वर्ल्ड की फर्स्ट राइड शेयर सबमरीन लॉन्च की है, जिसका नाम है एससी उबर. और उबर ने कहा है कि जो अंडरवाटर एक्सपीरियंस होगा वो अवेलेबल होगा लिमिटेड नंबर ऑफ राइडर्स के लिए. और ये 1 आवर का टूर देगी ग्रेट बैरियर रीफ का.
उबर प्रोवाइड कर रही है ओशंस में राइड शेयरिंग सर्विसेज और ये ऑफर करेगी ऑस्ट्रेलियन यूजर्स को ग्रेट बैरियर रीफ का क्लोज अप व्यू. नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द इंडियन आर्टिस्ट हु हैज वॉन द जॉन मीरो प्राइज 2019. आंसर इज नलिनी मलानी. नलिनी मलानी एक इंडियन आर्टिस्ट है और उन्होंने जीता है जॉन मीरो प्राइज 2019 का और इसका प्राइस है 70,000 पौंड यानी कि इंडियन करेंसी में 54.50 लाख का प्राइस. तो नलिनी मलानी एक इंडियन आर्टिस्ट है और उन्होंने ये प्राइस जीता और इस बार 2019 में जॉन मीरो प्राइज का 7th एडिशन था और इस अवार्ड में कैश प्राइस रखा गया था इंडियन रुपीज में अराउंड 54.50 लाख रुपीज का. नेक्स्ट क्वेश्चन, थेरेसा मे हैज अनाउंस्ड हर अटेंशन टू क्विट एज अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके एंड ऑल्सो द लीडर ऑफ डैश इन जून. आंसर इज कंजर्वेटिव पार्टी. थेरेसा मे ने अनाउंस कर दिया है कि वो जल्दी ही अपनी पोजीशन से क्विट करने वाली है और करेंटली वो है यूके के प्राइम मिनिस्टर और लीडर है कंजर्वेटिव पार्टी की. और अब बात आती है यूके की. यूके की कैपिटल है लंदन और यूके की करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग. नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड इज द न्यू कमर्शियल आर्म ऑफ इसरो. व्हाट इज द ऑथराइज्ड कैपिटल ऑफ द NSIL. आंसर इज 100 करोड़. न्यू स्पेस इंडिया एक न्यू कमर्शियल आर्म है इसरो की और इसका ऑथराइज्ड कैपिटल है 100 करोड़. इसरो के कमर्शियल आर्म जिसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड और वो ऑफिशियली इनॉग्रेट कर दी गई है 23 मई को और इसका ऑथराइज्ड कैपिटल रहेगा 100 करोड़ का और NSIL का इनिशियल पेड अप कैपिटल रहेगा 10 करोड़. और अब बात आती है इसरो की. इसरो की फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 15 अगस्त 1969 में और इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में और इसके चेयरपर्सन है डॉक्टर के सिवान. नेक्स्ट क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू द न्यू गाइडलाइंस नोटिफाइड बाय RBI द लार्ज मॉडर्न करेंसी चेस्ट are now allowed to levy service charge of dash on non-chest bank branches for depositing cash in CCs. Answer is 8 rupees per packet. RBI ne announced kiya hai ki wo gair bank banko dwara jama kiye gaye cash deposits par service charge ko 100 piece ke 5 rupees per packet ko badhakar karegi 8 rupees per packet. Aur ab baat aati hai RBI ki. RBI ki establishment hui thi 1st April 1935 Kolkata mein aur iska headquarter hai Mumbai mein. और आरबीआई के 25th गवर्नर का नाम है शांतिकांता दास. नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी टीम्स विल पार्टिसिपेट इन 2022 फीफा वर्ल्ड कप इन कतर. आंसर इज 32 टीम्स. 2022 का फीफा वर्ल्ड कप होगा कतर में और इसमें पार्टिसिपेट करेगी 32 टीम्स और फीफा पहले 48 टीम्स को इंक्लूड करने वाली थी पर अब फीफा ने ये प्लान ड्रॉप कर दिया है. और अब बात आती है कतर की. कतर की कैपिटल है दोहा और कतर की करेंसी है कतरी रियाल. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कंट्री सक्सेसफुली टेस्ट फायर्ड शाहिन 2. आंसर इज पाकिस्तान. पाकिस्तान ने सक्सेसफुली टेस्ट की है बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है शाहिन 2 और इस मिसाइल का इंपैक्ट पॉइंट था अरेबियन सी में और शाहिन 2 एक इंटरमीडिएट रेंज की न्यूक्लियर कैपेबल बैलिस्टिक मिसाइल है. और अब बात आती है पाकिस्तान की. पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद और पाकिस्तान की करेंसी है पाकिस्तानी रुपी और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान. नेक्स्ट क्वेश्चन, वायर कार्ड अ पेमेंट्स कंपनी बेस्ड इन डैश वुड वर्क विद इंडिया टू इशू पैन कार्ड. आंसर इज जर्मनी. पैन कार्ड जिसकी रिक्वायरमेंट होती है बैंक अकाउंट्स ओपन करने में, मनी ट्रांसफर करने में और कंप्लीट बिजनेस ट्रांजैक्शंस के लिए. और वायर कार्ड एक जर्मन पेमेंट्स कंपनी है जो काम करेगी इंडिया के साथ और वो इशू करेगी पैन कार्ड. और अब बात आती है जर्मनी की. जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन और जर्मनी की करेंसी है यूरो. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु सिक्योर्ड टॉप ऑफ द लेटेस्ट MRF टायर्स ICC ODI रैंकिंग फॉर ऑलराउंडर्स. आंसर इज शाकिब अल हसन. शाकिब अल हसन जो कि सीनियर बांग्लादेश के क्रिकेटर हैं और इन्होंने टॉप किया है लेटेस्ट MRF टायर्स की ICC ODI रैंकिंग में. नेक्स्ट क्वेश्चन, हु इज द यंगेस्ट BJP कैंडिडेट टू विन इन द लोकसभा इलेक्शंस 2019. आंसर इज तेजस्वी सूर्य. तेजस्वी सूर्य जो कि एक यंगेस्ट BJP कैंडिडेट है और इन्होंने जीत हासिल की है लोकसभा इलेक्शन 2019 में और ये जीते हैं बेंगलुरु साउथ से और इनकी एज है 28 इयर्स ओल्ड. तो ये यंगेस्ट कैंडिडेट है BJP के. तो ये थे आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस. अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें. थैंक्स फॉर वॉचिंग मी. प्लीज लाइक कमेंट एंड शेयर.
Don't forget to subscribe. Please press the bell icon.